सवेरे सवेरे साढ़े इत्थे स्नो का नज़ारा है। सारे ट्रीज कवर्ड होए पे स्नो ना। अज बन रहे जी गरम गरम पकौड़े, गोभी वाले मिक्स वेजिटेबल पकौड़े नाल चाह। रजनी आ रही है। इधर बनिया ढोकला, कड़ी चौल। हुण एकमवीर कमनवीर तो सनी पी रही है चिकन एंड वेजिटेबल सूप। कमनवीर कहता मैं सब तो थोड़ा लेना है, तो ये एकमवीर दा सनी दा बन रहा है। इधर टोफू। हाँ जी, अज तुहानूं दिखाइए बॉस्टन की स्नो। बॉस्टन में हमेशा ही स्नो बहुत पैंदी है, न्यूयॉर्क वगैरह कितने नहीं पई। सो इत्थे अज स्टॉर्म आया सी, 7 to 8 इंच स्नो पै गई है साडे इत्थे साडे एरिए च। सो आयो तुहानूं दिखाइए स्नो का नज़ारा। सारे हुणी स्नो साफ करके हटे आ सारे ड्राइवे दे विचों, एंड नाल फेर पै रही है। रात दी स्नो शुरू हुई है एंड बस हुण पई जा रही है, शाम हो गई है। एंड फर्स्ट स्नो स्टॉर्म साडा इत्थे बॉस्टन विच। हाँ बन रही जी गरम गरम पूरियां। रजनी बना रही है पूरियां चने। बाहर पई है कितनी सारी स्नो एंड असी खा रहे हैं पूरियां छोले। पई है कितनी सारी स्नो साडे इत्थे बॉस्टन, 7 इंचेस ऑफ स्नो। एंड बस अज साडा गुरुद्वारा साहब जाना कैंसल हो गया है। एंड भाजी मेरी वीडियो खराब करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं, तो मैं खराब करन नहीं दित्ती हैगी। आ जाओ खा लो सारे गरम गरम पूड़ियाँ। मेरी रजनी ने खा लेनी सारियाँ। क्यों प्रॉब्लम होती ज़्यादा खा के? मैंने तो बड़ी स्वाद लग रही है। तू कितने बनांदा पिया सी पूरियां छोले खा के? असी उधर मूवी देखदे सी, तू की बनांदा सी? है कौन? पहला दिखाया सी तुहानूं मैं रजनी दा डेक। सो आ देखो हुण किन्नी किन्नी स्नो पई है। डोर मसा ही ओपन हो रहा है।